أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کی اس نشست میں آپ علیہ الصلاة والسلام کے اصحاب رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کی زندگی اور ان کی سیرت سے متعلق لکھی گئی ایک عظیم اور غیر معمولی شہرت یافتہ کتاب الاصابہ فی تمیز الصحابہ، اس کا بہت ہی مختصر انداز میں تعارف ہوگا انشاءاللہ. بات دراصل یہ ہے کہ کوئی بھی طالب علم جس کتاب سے واقف ہوتا ہے، اس کتاب کے نام سے یا اس کتاب کے منہج سے، اس کتاب کی یعنی اس کتاب کے مصنف سے اور اس کتاب کے مصنف کے عقیدے سے متعلق، منحج سے متعلق، اور کتاب میں جو ترتیب ہوتی ہے، کتاب میں کیا منحج اختیار کیا گیا ہے، جتنا زیادہ واقف ہوتا ہے ایک طالب علم وہ اس قدر زیادہ مستفید ہوتا ہے. میں سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں جس سے آپ اچھی طرح سمجھ سکیں گے انشاءاللہ. ہم بہت سارے معنی مسلمانوں کو دیکھتے ہیں، بلکہ یہ کہوں تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ مسلمانوں میں بھی یعنی بہت سارے اصحاب علم بھی یعنی مدارس سے فارغین بھی ایک تعداد ایسی ہے جو قرآن مجید سے متعلق یعنی سمجھ لیجئے کہ ان کی گرفت اور پکڑ کی کمی کا نتیجہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سورتوں کے نام ترتیب وار یاد نہیں رہتے ہیں. ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا. میں یہ نقطہ کیوں بتلا رہا ہوں آج کے موضوع کو سمجھانے کے لیے کہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ کوئی آیت کریمہ پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سورۃ النحل کھولو، تو وہ فہرست میں دیکھنا پڑتا ہے ان کو کہ سورۃ النحل کہاں آتی ہے. سورۃ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو سورۃ الشعراء کھولیے، تو پھر ان کو فہرست میں دیکھنا پڑتا ہے کہ جو سورۃ الشعراء کہاں آتی ہے، اس سے پہلے کون سی سورت ہے، اس کے بعد کون سی سورت ہے. غیر حافظ بھی اگر اسے اس بات کا علم ہو کہ قرآن مجید میں جو 114 سورتیں ہیں، پہلے سورۃ الفاتحہ، پھر سورۃ البقرہ، پھر سورۃ آل عمران ہے، پھر اس کے بعد ہوتے ہوتے سورۃ الناس ہے، تو پھر وہ بآسانی یعنی جلد سے جلد استفادہ کریں گے، آسانی کے ساتھ استفادہ کریں گے. بالکل احادیث کا بھی معاملہ ایسا ہی ہے. ریاض الصالحین ایک حدیث کی معروف کتاب ہے. اگر کسی کو اس کا منہج نہیں معلوم ہے کہ امام نووی رحمہ اللہ نے یعنی کس موضوع سے متعلق احادیث اس میں جمع کیے ہیں اور اس میں ابواب کی ترتیب کیا ہے، نہیں معلوم ہے، تو پھر اس کے لیے فہرست ہی اصل چیز ہوتی ہے. اگر فہرست بھی دیکھنے کا طریقہ نہیں آتا ہے تو پھر اس کتاب سے وہ مستفید نہیں ہو پائے گا. صحیح بخاری کو لے لیں، صحیح مسلم کو لے لیں، کتب سطہ کو لے لیں، دیگر احادیث کی کتاب کو لے لیں، مسند احمد کو لے لیں. مسند احمد میں جو ہے صحابہ کے نام پر جو کتابیں جو احادیث ترتیب دی گئی ہیں، اگر کسی کو نہیں معلوم ہے کہ مسند ابی ہریرہ کہاں آتی ہے، تو پھر ان کے لیے تکلیف کی بات ہے، وہ کیسے پہنچیں گے اصل حدیث تک. تو کتاب کا منہج سے جو جتنا زیادہ واقف ہوگا اور یعنی مسلسل صفحات کی ورق گردانی اور صفحات کے کھولنے، دیکھنے، کرنے سے جو پکڑ آتی ہے، پھر اس کے لیے وہ ایک مصحف کی طرح اس کے لیے معاملہ ہو جاتا ہے. جیسے قرآن بآسانی کھول لیتے ہیں، ویسے ہی ہم چونکہ طلبہ ہیں، کتابوں سے ہمارا رابطہ، ہمارا تعلق روزانہ کا رہتا ہے. اگر ہمیں کم از کم وہ کتابیں جو زیادہ ہم کھولتے ہیں، زیادہ ہم کو اس کی ضرورت رہتی ہے، اگر اس کا منہج نہیں معلوم ہے، اس کا طریقہ نہیں معلوم ہے، تو پھر کتاب ہمارے پاس رہے گی اور ہم اس سے صحیح معنوں میں مستفید نہیں ہو پائیں گے. تو اسی کے پیش نظر الاصابہ فی تمیز الصحابہ جو معروف کتاب ہے، انشاءاللہ کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ مقصود میرا یہی ہے، بھلے ہی ہم ایک کتاب کا تعارف آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں اور یہ طریقہ میں آپ کو بتلا رہا ہوں کہ کیسے اس کتاب سے ہم مستفید ہوں. اس طریقے کو رکھ کر کے آپ کوئی بھی کتاب لے لیں، چاہے وہ متون ہوں، چاہے وہ شروحات ہوں، چاہے وہ رجال سے متعلق کتابیں ہوں، چاہے وہ ثقات اور ضعفاء سے متعلق ہوں، تفسیر کی بات لے لیں، مختلف تفاسیر ہیں،
और इसी तरह से अगर आप तफासिर में देखते हैं, आप देखो तफसीर इब्न कसीर को ले लीजिए, आप हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्ला, आयत कोई आयत करीमा नहीं छोड़ते, हर आयत करीमा की तफसीर करते हैं, हर आयत करीमा के एक एक क़िते को लेकर तफसीर करते हैं। आप अजवाल बयान को देख लें, आप कभी कभार एक आयत की तफसीर सफ़ात में होती है, कभी कभार तो दसियों आयतें वो छोड़ देते हैं, तफसीर ही नहीं करते हैं। तो जब तक एक तालिबे इल्म को बात नहीं मालूम होगी तो फिर उसके लिए इस्तिफादा मुश्किल हो जाएगा। यही मैं तमहीद में जो बात बता रहा हूँ, इसी अहमियत बतलाने के लिए कि अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, बावजूद अहम किताब होने के, मशहूर किताब होने के, हमारे हाथ में होने के बावजूद, हमारे हमारे पास होने के बावजूद उसका मनहज और उसका तरीक़ा ना नहीं मालूम है, तो फिर हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं उसे। हर इंसान को उसकी ताकत का अंदाज़ा होना चाहिए, उसकी सलाहियतों का अंदाज़ा होना चाहिए, और अल्लाह की दी हुई नेमतों का अंदाज़ा होना चाहिए। तो ये अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा नमूने के तौर पर एक किताब आपके सामने हम रख रहे हैं, वरना तालिबे इल्म को चाहिए कि जो भी किताबें हैं, जो बिलख़ुसूस वो जो हमको ज़्यादा यानी मतलब खोलना पड़ता है, देखना पड़ता है, सहीहैन को ले लें, सुनन अरबा को ले लें, तफासिर को ले लें, जो ज़्यादा हमको उसकी ज़रूरत रहती है, तो हमको चाहिए कि उसका मनहज और उसका तरीक़ा मालूम करें। ये एक तमहीदी बातें थी। असल मौजू पे आते हैं, अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, बहुत ही मुख्तसर तरीक़ा मैं आपके सामने रखूँगा वक्त की नज़ाकत की वजह से। अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, इसके जो मुसन्निफ़ हैं हाफिज़ इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमहुल्लाह, हाफिज़ इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमहुल्लाह दुनिया भर में मारूफ मशहूर आलिम दीन हैं। आपकी अबकरियत, आपकी जहानत, आपकी फतानत, आपकी मुख्तलिफ़ मौजूआत पर आपकी किताबें, और एक मेहनती आलिम दीन, और वक्त का सही सही इस्तेमाल करने वाले आलिम दीन, और दुनिया दुनिया भर के लोगों में अल्लाह ताला ने आपकी जो मंजिलत और आपकी वक़ात और इन सब से बढ़कर के आपकी जो मोहब्बत अल्लाह ने डाल रखी है, ये यकीनन हम समझते हैं कि आपके इखलास का नतीजा है, और दीन के लिए जो आप अपने आप को जो ख़ास कर दिए थे, मैं समझता हूँ ये उसका नतीजा है। अल्लाह सुबहान व ताला आपसे राज़ी हो और गरीक रहमत करे। मैं नहीं समझता कि जो है यानी कुछ भी शुद्ध बुद्ध रखने वाला एक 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 मुसलमान हो जो कुछ भी यानी उलमा से ताल्लुक़ रखता हो, उलमा से लगाव रखता हो, और वो इब्न हजर रहमहुल्लाह से वाकिफ़ ना हो, ये एक मुस्तबाद है। हम समझते हैं कि ज़रा सा भी उलमा से किसी का ताल्लुक़ हो, लगाव हो, वो हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की किताब के नाम से ज़रूर वाकिफ़ होगा। इसलिए भी कि हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की जो किताबें हैं, यानी अजीम आलिम दीन से लेकर के एक मुतवस्सित दर्जे का मुसलमान तक जो है के हक़ में आपने किताबें लिखी हैं, बुलूगुल मराम को ले लें आप, और इसी तरह से हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की सही बुखारी की जो शरह है, फतहुल बारी, वो जो जो मकाम हासिल की है वो सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बात चूँकि रिकॉर्ड हो रही है, आम लोग भी देख रहे होंगे, तो उनकी हद तक ही बात बताना चाह रहा हूँ कि सही बुखारी की शुरुआत में फतहुल बारी को अल्लाह सुबहान व ताला ने सबसे बड़ा मकाम अता किया है। ये मैंने बातें इसलिए रखी हैं कि इब्न हजर रहमहुल्लाह की ज़िंदगी को हम मुस्तकिल तौर पर नहीं बता सकते, ना इस मौजू से जोड़ के बता सकते हैं। आपकी ज़िंदगी बहुत आलमगीर है, हमागीर है, उसे हम बिल्कुल सुकेड़ के बतलाएँ, ये हमारे लिए एक आजमाइश है। बस हम जानते हैं हमारे इस हलके के हद तक इब्न हजर रहमहुल्लाह से असल किताब अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, वो हमारा मौजू है, उससे मुताल्लिक हमारी जानकारी ज़रूरी है। अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, इस किताब से मुताल्लिक हम कुछ बातें जानेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहली बात, हम इस किताब से मुताल्लिक ये जानते हैं कि इस किताब की जो तालीफ़ में सबब क्या रहा है इब्न हजर रहमहुल्लाह को, उन्हीं की ज़ुबानी और उन्हीं की तहरीर की रोशनी में हम आपको बतलाएंगे कि इस अज़ीम किताब को लिखने का सबब क्या था, और इस अज़ीम किताब को लिखने में जो वक्त सर्फ हुआ है, यानी वो भी आपके सामने हो, ताकि आपको अंदाज़ा लगे कि इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कितने इन्हिमाक के साथ और किस कदर दिक्कत के साथ इस किताब को उन्होंने तालीफ़ की है। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जो इस किताब की तालीफ़ का जो सबब बताए हैं, ये हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की जो किताब है अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, इसकी मुतअद्दिद जो है जगहों से इसकी तबाअत हुई है। ये तबाअत जो रियाज से हुई है, ये अभी फ़िलहाल एक मकाम रखती है ये तबाअत और ये नुस्खा। तो इसके बिल्कुल जो इब्न हजर का मुकदमा है बहुत ज़्यादा तवील नहीं है, किताब देखिए जो छपी है हमारे पास 16 जिल्दों में है, लेकिन इसका मुकदमा मैं समझता हूँ 10 से 15 सफ़े के अंदर, 15 और 10 सफ़े के आसपास में इसका मुकदमा है। आप पढ़िएगा इसको, और
हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह ने इस किताब का जो आगाज़ किया है इसका सबब बताते हुए आप फरमाते हैं कि आप अलैहि सलातो व सलाम के सहाबा से मुतालिक कई अहले इल्म ने किताबें लिखीं। कहा कि वक़द जमा फ़ी ज़ालिका जमउन मिनल हुफ़्फ़ाज़ तसानीफ़ بحسب ما وصل إليه اطلاع كل منهم فأول من عرفته صنف في ذلك أبو عبد الله البخاري أفرد في ذلك تصنيفا ينقل منه أبو القاسم البغوي وغيره। फिर उसके बाद आपने कई अहले इल्म के नाम लिखे हैं, यानी इस मुकदमे के आगाज़ में इब्न हजर ने कहा रहमतुल्लाह कि आप अलैहि सलातो वसलाम के सहाबा से मुतालिक कई अहले इल्म ने किताबें लिखीं, मेरी अपनी मारिफत में, इब्न हजर कह रहे हैं रहमहुल्लाह, मेरी अपनी जानकारी के मुताबिक सबसे पहले इस मौजू से मुतालिक मुफरद किताब लिखने वाले वो हाफिज वो इमाम बुखारी हैं रहमहुल्लाह, फिर वहीं से दीगर अहले इल्म ने लिखा है। बहरहाल इब्न हजर रहमहुल्लाह को कहना ये है इस मुकदमे में कि कई अहले इल्म तीसरी सदी हिजरी में, चौथी सदी हिजरी में, पाँचवीं सदी हिजरी में जो सहाबा से मुतालिक किताबें लिखी हैं उनमें सारे सहाबा के नाम नहीं जमा किए गए हैं और उनमें बहुत सारे जो सहाबी नहीं हैं उनके भी नाम आ गए हैं और कई सहाबा के नाम छूट गए हैं। ये सब वजूहात थी और जितने बात के होते हैं उलमा उनके लिए ज़्यादा मौका रहता है मामलात को अच्छे अंदाज में पेश करने के लिए। जैसे हम कहते हैं उलूमुल हदीस पर कई उलमा ने लिखा, इब्न सलाह जब आए तो आपने यानी उसे एक तरतीब दी, उसे एक ढंग दिया और उसे एक अच्छी सूरत और शक्ल दी उसको, फिर उन्हीं की किताब को रख करके सब उलमा ने मुख्तलिफ नाहिये से काम किया और कितने उलमा ने काम किया सुभान अल्लाह उस किताब को रख करके। आप देख सकते हैं एक दर्जन के करीब हमारे पास किताबें हैं जिन्होंने इब्न सलाह की किताब को रख करके काम किया रहमतुल्लाह। फिर उसके बाद इब्न हजर आए रहमतुल्लाह, उनके पास तो तकरीबन 800 साल का सरमाया था, तकरीबन 600 साल का समझ लीजिए, तो उस सरमाए को रख करके आपने एक नादिर तरतीब दी, एक अनोखा अंदाज़ दिया और आपने बाकायदा जो है समंदर को कोज़े में भरा आपने। तो इब्न हजर रहमतुल्लाह बात के उलमा में से हैं। तो इब्न हजर रहमतुल्लाह ने भी सहाबा पर लिखी गई जो मुख्तलिफ किताबें थीं मैं कह रहा हूँ कि बहुत ही इख्तिसार से आपके सामने रखने जा रहा हूँ ताकि फैला के आप पढ़ लें। तो आपने कई उलमा के नाम लिखे, तकरीबन 20 के करीब उलमा के नाम, उससे भी ज़ायद, जिन्होंने सहाबा की ज़िंदगी से मुतालिक किताबें लिखी, हत्ता कि हाफिज़ इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह जिन्होंने अत-तम्हीद लिखी, अल-इस्तिज़कार लिखा, जामे व बयान इल्म व फ़ज़ल ही लिखा उन्होंने, अंदलुस के अज़ीम आलिमुद्दीन ये किताब देखी, अल-इस्तिआब इनकी जो किताब है अल-इस्तिआब फ़ी मारिफ़तिल असहाब, गोया के अल-इस्तिआब इन्होंने नाम रखा ये बतलाने के लिए कि जितने भी सहाबा हैं मैंने सबके नाम इसमें जो है मतलब सबका नाम इसमें मैंने इंदिराज कर दिया है। और तकरीबन आप देखेंगे कि जो है 3000 के आसपास इसमें नाम हैं और कुछ आगे कुछ पीछे, इस पर जो ज़ैल जो लिखी गई है वो उसको भी मिला लेंगे तो तकरीबन 3500 नाम बनते हैं। तो इसका भी मुकदमा पढ़िए, काफ़ी तवील मुकदमा है जो इब्न अब्दुल बर ने लिखा है रहमतुल्लाह। मुकदमात जो सब किताबों के हैं कमोबेश मिलते जुलते मुकदमात हैं। तो उस किताब में भी इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह ने अपनी दानिश में अपनी मालूमात के एतबार से गोया कि एक तरह से ये इद्दिआ किया है कि अल इस्तियाब यानी बहैसियत सहाबी जितने थे मैंने सबका नाम जो है मतलब यानी इंदराज कर दिया, सबके नाम मैंने नकल कर दिए हैं। और बाद के उलमा में से ये देखिए ये 7वीं सदी हिजरी के आगाज़ के उलमा में से हैं, 7वीं सदी 6वीं से 7वीं सदी हिजरी के आगाज़ में इंतकाल हुआ इनका, इब्न अल-असिर अल-जज़री रहमहुल्लाह इन्होंने जो किताब लिखी है उज़दुल गाबा फ़ी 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 मारिफ़त सहाबा, ये मैं समझता हूँ तकरीबन हमारे पास 5 जिल्दों वाला नुस्खा है, आगे पीछे है 10 जिल्दों वाला नुस्खा भी है तो तहक़ीक़ पर बात जाती है। तो इसमें जो है इन्होंने तकरीबन 7500 सहाबा का नाम जो है ज़िक्र किया है, 7500 सहाबा का उज़दुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा में इब्न अल-असिर अल-जज़री ने रहमहुल्लाह। इन सब के बावजूद इब्न हजर का कहना है रहमहुल्लाह कि इस किताब में अल-इस्तिआब तो नाम रखा है लेकिन कई किताबें कई सहाबा के नाम छोड़ दिए इन्होंने। इसमें उज़दुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा ज़ाहिर बात है ये बात के आलिम हैं, इन्होंने तकरीबन इनसे 200-250 साल के बाद के आलिम हैं, तो इन्होंने तो और ज़ायद जमा की हैं लेकिन जो सहाबी नहीं हैं असलन उनका भी नाम इसमें इन्होंने नकल कर दिया है, तो मामला कुछ खलत मलत सब हो गया है। इस वजह से
हाफिज़ इब्न हजर अल असक़लानी रहमहुल्लाह ने अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपके दिल में बात डाली कि आप अलैहि सलातो सलाम के सहाबा के नामों को एकजा किया जाए। इसमें बहुत बड़ी परेशानी थी कि सहाबा आखिर हैं कितने, आदत कितनी है उनकी, जिसकी वजह से जो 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 आदत दिखाई जा रही है इसमें उसमें और जो आदत बयान की जाती है उसमें तो यानी तफावुत है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं आगे गुफ्तगू करूँगा इंशाअल्लाह, एक आध मिनट की गुफ्तगू रहेगी, वो उसमें मैं बतलाऊँगा आपको इंशाअल्लाह। तो ये सबब तालीफ है कि इन वजूहात की बिना पर इब्न हजर रहमहुल्लाह ने अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा आपके दिल में बात आई कि ताकि पूरे सहाबा के नाम एकजा हों और जो सहाबी सहाबी की फहरिस्त में तो आ चुके हैं लेकिन असलन वो सहाबी नहीं हैं उन्हें अलग से बयान किया जाए, ये मकसूद था इब्न हजर को रहमहुल्लाह। जहाँ तक मसला इसकी तारीख़ का मसला है, इब्न हजर रहमहुल्लाह ने यानी इस किताब में जब आपने सहाबा और सहाबियात के नाम से जब आप फारिग हो गए उसके बाद जब सहाबा में से कुना अलखुना जो जो कुन्या से मशहूर हैं, सहाबियात में से जो कुन्या से मशहूर हैं उनको तो बाद में लिखा, लेकिन जब सहाबा के नाम आपने लिखे हैं, ये देखिए इसकी हमारे पास का जो नुस्खा है रियाज का छपा हुआ, इसमें जिल्द नंबर जो है 11 है और इसका बिल्कुल सबसे आखिर का जो सफ़ा है मर्दों में जो नाम आते हैं सबसे आखिरी नाम यूनुस अल अंसारी अज़फ़री, यूनुस अल अंसारी अज़फ़री, तो इनका नाम लिखा है इब्न हजर रहमहुल्लाह ने अल क़िस्म रबी में, वो आगे बतलाऊंगा मैं आपको इंशाअल्लाह। इसके बाद हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कहा कि अल इसाबा जो है यानी अल जो अलकुना है सहाबा में से जो कुन्या से मशहूर हैं, सहाबियात में से जो कुन्या से मशहूर हैं, उन सब को छोड़ करके सहाबा में से रिजाल के जो नाम हैं इन सब के नाम इब्न हजर रहमहुल्लाह ने मुकम्मल करने के बाद आखिर में लिखा कि मैं इस किताब को शुरू किया था 809 हिजरी को। कब? 809 हिजरी को रहमहुल्लाह, इब्न हजर रहमहुल्लाह ने 809 हिजरी को मैंने इस किताब को शुरू किया और 847 हिजरी को मैं जो है मतलब जो इस काम का इख्तिताम हुआ। तकरीबन इब्न हजर कहते हैं फ़क़ारबल अरबाइन, 40 साल, सुभान अल्लाह अज़ीम, 40 साल की मुद्दत इस पर सर्फ की है। लेकिन इब्न हजर कहते हैं रहमहुल्लाह लेकिन कानतिल किताबत फीही बितराखी, किताबत जो है मुसलसल नहीं रही, वक्फे वक्फे से रही, यानी कुछ काम किया फिर छोड़ दिया गया, कुछ काम किया फिर छोड़ दिया गया। तो इब्न हजर रहमहुल्लाह की तकरीबन किताबें ऐसी हैं, फतहुल बारी को भी आपने 16 साल की मुद्दत लगी फतहुल बारी के लिए मुकम्मल होने के लिए, तो इसके लिए 40 साल का जो है मतलब वक्त रहा इस पर, क्योंकि उसमें उतनी दिक्कत भी रही और उसमें इतना दकीक़ काम रहा। इब्न हजर रहमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने इस किताब को 3 मराहिल में जो है तरतीब दिया है, मिन अजल तरतीब अल्लज़ी इख्तरअतुहु, यानी जो मेरी अनोखी तरतीब है इसके अंदर इसके लिए इसमें काफ़ी मराहिल रहे, 3 मराहिल रहे, और वो कदीम ज़माने की बात है, जैसे आज हम पहले अपने हाथ से लिख लेते हैं या लैपटॉप में लिख लेते हैं, फिर उसकी तस्वीर होती, फिर उसके बाद आखिर मरहला आता है तबीज़ होती है, फिर जा कर के प्रिंट को जाता है, ऐसे जो आज के मराहिल हैं। तो इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कहा इसमें भी काफ़ी 3 मराहिल थे, पहले जो है मैंने वो लिखते हैं वक़द मैयज़्तुहा बिलहुमरति अव्वलन थुम्मा बिस्सुफ्रति थुम्मा बिसूरतिन खालिसतिन, अब वो उस रंगों के जो बात कर रहे हैं यकीनन उसमें कुछ मराहिल रहे होंगे कि पहले ये इस रंग के साथ तो जो है तबात होकर के सामने ना जाए लोगों के, आखिरी नस्ख होकर के। तो ये इब्न हजर रहमहुल्लाह ने 40 साल का अरसा इस पे लगाया है। तो 847 हिजरी को इब्न हजर रहमहुल्लाह इससे फारिग हुए हैं, लेकिन ये किताब में कुछ नक्स भी था जिसका इल्म इब्न हजर को भी था रहमहुल्लाह, आगे इंशाल्लाह बिल्कुल आखिरी वक्त में मैं उसको जिक्र करूँगा बिज़्निल्लाह ताला। ये बातें आपके सामने आ गईं। एक और बात मैं आपके सामने ज़िक्र करता हूँ किताब का मनहज बयान करने से पहले कि इस किताब का जो नाम है अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, ये किताब इसी नाम से दुनिया भर में मशहूर है, अलबत्ता अल इसाबा फ़ी मारिफत सहाबा, अल इसाबा फ़ी अस्मा सहाबा, इस तरह का भी नाम आता है लेकिन वो सही नहीं है। इब्न हजर रहमहुल्लाह ने इसका जो नाम रखा था अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, फ़ी तमीज़ सहाबा, यही इसका नाम है। इसके शवाहिद के तौर पर आप देखो हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की जो किताब है तहदीब उत्तहदीब, तहदीब उत्तहदीब, ये जो किताब है इब्न हजर रहमहुल्लाह की, ये तहदीबुल कमाल फ़ी अस्माई रिजाल, उसकी तहजीब इसमें की है इब्न हजर ने। इसमें एक जो किबार तबाइन में से मुखज़रम है
कैस इब्न अबी हाजिम, नाम सुना है आपने? नहीं, मैंने तीसरी जिल्द मांगा था, मैंने अलमुजल्लदु सालिस, अलमुजल्लदु सालिस ये दीजिए। इसमें हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कैस इब्न अबी हाजिम बहरहाल कैस इब्न अबी हाजिम नाम याद रख लीजिए, मारूफ मारूफ ताबिईन, किबारे ताबिईन में से हैं। कैस इब्न अबी हाजिम रहमहुल्लाह की ज़िंदगी के बारे में जब लिखा तो कैस इब्न अबी हाजिम वो यानी किबारे ताबिईन में से हैं। आप अंदाज़ा लगाइए, अली बिन अलमदीनी कहते हैं रहमहुल्लाह कि आपने किबारे ताबिईन में से हैं और तकरीबन आशरे मुबशरा में से सबों से उन्होंने रिवायत की है, सबों से रिवायत की है आशरे मुबशरा में से, और उनमें जो है सिर्फ़ अब्दुर्रहमान बिन औफ एक सहाबी हैं कहा कि उनसे मुतअल्लिक जो है हमें साबित नहीं है कि रिवायत उनकी है या नहीं है। इब्न हजर रहमहुल्लाह ने आखिर में एक बात ये भी लिखा है कि वो किबार ताबईन में से हैं, मुखज़रम हैं, लेकिन मुसनद अलबज़ार का उस पर उन्होंने हवाला दिया है। देखे हैं बात मुझे मिल गई उनकी, मुसनद अलबज़ार का उन्होंने हवाला दिया है कैस इब्न अबी हाजिम के बारे में, और लिखा है कि जो है कैस इब्न अबी हाजिम यानी मुसनद अलबज़ार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त भी रिवायत करते हैं। अगर वो रिवायत सही साबित हो जाए तो फिर जो है ये सहाबा में से मादूद होंगे, ऐसे उन्होंने लिखा है। लेकिन यहाँ मुझे क्यों बात जिक्र कर रहा हूँ मैं, उसमें इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कैस इब्न अबी हाजिम के बारे में लिखा है कि जो मुसनद अलबज़ार की रिवायत की रोशनी में जो यानी अगर साबित हो जाए कि वो अल्लाह के रसूल हैं तो मैं ये सारी तफसीली मालूमात मेरी अपनी किताब अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा में मैंने दर्ज कर दिया है, ऐसे उन्होंने लिखा है। देखिए, व रिवायत अल्लतीफ़ीहा अन्नहु रअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ सवतत लकान सहाबियन बिला खिलाफ وقد أوضحت القول فيها في كتابي الإصابة في تمييز الصحابة, मैंने उस किताब में जो है वाज़ह कर दिया है। और कैस इब्न अबी हाजिम का तर्जमा उठा के देखिए, उसमें उन्होंने मुफसल गुफ्तगू की है। ये क्यों मैंने बतौर शाहिद के पेश किया है कि इब्न हजर के अल्फाज में रहमहुल्लाह कि ये बात इस किताब का नाम अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा है। इब्न हजर की ये किताब है बहुत ही मतलब माशाल्लाह अजीम किताब, तबसीरुल मुंतबह बितहरीर मुश्तबे, यानी जैसे नामों में इश्तबा हो जाता है ना, जैसे मान लीजिए कि शुरैह शुरैह इब्न अन्नुमान कोई रावी होंगे, शुरैह इब्न अन्नुमान हैं और एक और रावी हैं सुरैज इब्न अन्नुमान हैं, अगर जो है अगर कोई नुक्ते ना हो तो कोई इसमें इश्तबा कर ले सकता है उसको। तो यानी जैसे अब्दुल्ला इब्न अली हैं, अब्दुल्ला इब्न उलई हैं, कैसे पढ़ेंगे उसको, कैसे मालूम करेंगे? ये नहीं मालूम होगा तो फिर सियादुल ज़ौफ़ का भी जो मसला उससे जुड़ा रहेगा, फिर उनके असातिज़ा और मशायख़ और तलबा, फिर उनकी रिवायत सब पर जो है उसका असर होगा उसको। तो उसके जो है मतलब यानी इल्तिबास को दूर करने के लिए किताब लिखा है इब्न हजर ने रहमहुल्लाह। और ये जो नुस्खा है पूरे इल्मी दुनिया में फ़िलहाल का ये सबसे अच्छा नुस्खा माना जाता है जो अल्लाह के फजल करम से मेरे पास मौजूद है। इसमें इब्न हजर रहमहुल्लाह ने दरअसल एक सहाबी हैं, उलबा उनका नाम है, उनका नाम है उलबा। वो उसमें जो है एक कैसे बताऊं मैं आपको, यानी उलबा जो है ना, उलबा जो जो जो, जो सहाबी हैं उनकी जो निस्बत है वो अल असदी, अल असदी है या अल असदी है, इसमें जो है इख्तिलाफ़ है। अगर अल असदी मानेंगे तो वो बनो असद से होंगे, बनो असद से। अगर अल असदी बोलेंगे तो वो बनो वो अल अज़द से होंगे, यानी उमानी अल अज़द, अल अज़द सुना है ना, अहादीस में लफ्ज़ आते रहता है। तो बाज़ हज़रात जो है अल अज़द अल अस्द ज़ाई को सीन के बदल के साथ भी लिखते हैं। तो ये जो किताब है यानी उज़दुल ग़ाबा फ़ी मारिफ़ती सहाबा, ये जो किताब है उज़दुल ग़ाबा, इसमें यानी इन्होंने ये जो इब्न अल-असर अल-जज़री हैं रहमहुल्लाह, उसमें उन्होंने उसी मसले को लिखा है, उलबा जो सहाबी हैं कि वो यानी अज़दी उनके साथ लिखा है, कहा कि दरअसल वो अज़द के हैं, वो यानी उमानी, इस वजह से वो अज़दी है। किसी ने उन्हें असदी लिख दिया है, इब्न अल-असकरी का हवाला दिया है, असदी लिख दिया है बनो असद से, ये उनको वहम हुआ है ऐसे इन्होंने लिखा है। तो इब्न हजर रहमहुल्लाह ने लिखा कि वो उलबा नहीं है, वो अलियन यानी रा अलियन ऐसे कुछ अल्फाज हैं, वो तसहीफ है, वो ऐसे उसकी निशानदही करते हुए इस किताब में इब्न हजर रहमहुल्लाह ने लिखा है। देखिए यहाँ पर मैं दिखाता हूँ
कि ववका लिलइज इब्न असीर फ़ी उजदिल गाबा वहमुन फ़ी उलबा अल अजदी नब्बहना अलैही फ़ी किताबिल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा। यहाँ भी मुझे ये बताना मकसूद है कि इब्न हजर के अल्फाज में रहमहुल्लाह इस किताब का नाम अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा है। मैं समझता हूँ बात बिल्कुल वाज़ह हो गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं इंशाअल्लाह। इब्न हजर रहमहुल्लाह की इस किताब की जो अहमियत है वो भी हम हल्के फुल्के अंदाज में मालूम कर लेते हैं। एक 40 मिनट का दर्स है ये मेरा और अभी तकरीबन एक 20 मिनट बाकी हैं। इब्न हजर रहमहुल्लाह की इस किताब की अहमियत से मुतालिक आप मालूम करें कि एक तो ये किताब जो है यानी इब्न हजर की किताब है रहमहुल्लाह, ये ख़ुद एक माना रखता है। यानी किताब की जो अहमियत है मुसन्निफ़ के नाम से भी जो है उसकी चमक नज़र आती है। इब्न हजर की किताब है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर अजीम आलिम दीन की तहरीर है, किस कदर अजीम आलिम दीन की मेहनत का सरमाया है। और जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस किताब को जो कबूलियत अता किया है अली साहबा को, तो इब्न हजर रहमहुल्लाह की किताब है एक नंबर। एक नंबर दो, ये इब्न हजर रहमहुल्लाह की जो किताब है अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, इस नाहिये से भी ये किताब बहुत ही अहमियत की हामिल है कि आप अलैहि सलातो वस्सलाम के सहाबा, उनके अहवाल, उनके शबो रोज़, उनके नाम, इन सब से मुतालिक ये किताब है। इस वजह से भी इसकी अहमियत है और इस वजह से भी अहमियत है कि इसमें ताकि हम अंदाज़ा लगाएं कि कौन सहाबी हैं और कौन सहाबी नहीं हैं, ताकि हमें वो शर्फ़ वाली बात भी मालूम हो। इस एतबार से भी ये किताब बहुत ही अहमियत की हामिल है। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह की ये जो किताब है अल इसाबा, आप अंदाज़ा लगाएं कि अब तक की सहाबा पर जो किताबें लिखी गई हैं यानी सहाबा के नामों के ज़िक्र से मुतालिक अगर बात करते हैं तो ये एक मौसूआ है, बहुत वसी पैमाने पर आपने लिखी है। मैंने कहा ना कि उन्हीं अल इस्तियाब, उनमें सब नाम जो हैं तकरीबन 3000 के आसपास, उस पर जो ज़ैल लिखा गया है उसको मिलाएंगे तो 3500। उजदुल गाबा से मुतालिक जो किताबें लिखी गई हैं वो तो तकरीबन 7500 उसकी आदत है। आप उठा के देख लें आखिरी जो आदत है, इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जो किताबों जो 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 आदत लिखी है आखिरी आखिरी का जो सबसे आदत है उम्मु यहया, आप उठा के देखें उसमें हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जो नाम सारे जमा किए हैं तकरीबन 12500। यहाँ आपको मुझे ये बताना था कि आप अलैहिस्सलाम के सहाबा की कुल अदद कितनी है, ताकि वो मालूम करें कि इसमें 12500 हमारे पास ना मिलें। इब्न हजर रहमहुल्लाह हो या अबू नुआइम अल अस्बहानी हो, मारिफतु सहाबा में या अल इस्तिआब का मुकदमा काफ़ी तवील मुकदमा है, उजदुल गाबा उसका मुकदमा देखिए मुतवसित दर्जे का मुकदमा है, उन सबों ने सहाबा की अदद पर गुफ्तगू की हैं। यानी सबसे अच्छे अंदाज़ में अबू नुएम अल अस्बहानी को आप पढ़ सकते हैं रहमहुल्लाह मारिफतु सहाबा में, जिसमें सहाबा की अदद से मुतालिक आपने बहुत ही मतलब सफाई से आपने लिखा है कि सहाबा की जो अदद हमें मिलती है वो ये, जैसे सही बुखारी में हदीस काब बिन मालिक किताबुल मगाज़ी में काफ़ी तवील हदीस, उसमें काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि तबूक के मौके पर इतनी बड़ी अदद सहाबा की थी कि जो है मतलब यानी ला युहसीहा दीवानुन, मतलब एक बड़ा दफ्तर भी उसको शुमार नहीं कर सकता है, यानी कसरत अदद बतलाने के लिए। सही बुखारी की रिवायत है ये, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी अदद रही होगी। और अबू ज़ुरा राज़ी रहमहुल्लाह मारूफ आलिम दीन यानी उन ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने तारीख़ बगदाद में यानी अपनी सनद से उनका यह कौल नकल किया है और अहले इल्म मुहक्किकीन ने उस सनद को सही कहा है। अबू ज़ुरा अर्राज़ी रहमहुल्लाह ने कहा कि 1 लाख से तजावुज़ कर गई थी आदद जब हज्जतुल वदा में आप अलैहिस्सलाम जब थे उस वक्त की आदद अगर मालूम कर लें, क्योंकि मदीने से आने वाले मुसलमान और फिर जो है क़ुरब जवार के जो मुसलमान आए, ख़ुद मक्के के बाशिंदे मुसलमान ताइफ, क्योंकि ये एक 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 मुत्तफ़ा बात है कि हज्जतुल वदा के मौके पर पूरे मक्का में और ताइफ में क़ुरब जवार में एक भी गैर मुस्लिम कोई शख्स नहीं था, सब मुसलमान थे। और यानी मक्का मदीने के दरमियान का एक बड़ा हिस्सा सब मुसलमानों से भरा हुआ है। ऐसे में 1 लाख से तजावुज़ कर गई आदत। इमाम नववी ने रहमहुल्लाह बहुत अच्छी जो है तौजीह की इसकी कि अक्सर आराबी लोग थे, अक्सर आराब थे जिनकी वजह से, और बहुत सारे ख़वातीन घरों के अंदर के जिनके नाम हमें मुयस्सर नहीं हो सके, मिल नहीं सके हैं उनके नाम के, लेकिन आदत की अगर बात करते हैं तो आदत मानी जा सकती है लेकिन नाम नहीं मिलने की ये वजह है। ये इमाम नववी रहमहुल्लाह ने उसका खुलासा बयान किया। तो इब्न हजर कहते हैं अल इसाबा के मुकदमे में रहमहुल्लाह कि इतनी बड़ी अदद जो अबू ज़ुरा राज़ी ने कही है उसका तो 10वां हिस्सा भी हमें ढूंढने पर भी नहीं मिल पा रहा है। बात वाज़ेह हो गया आपको।
तो उसमें से आपको 12,500 12,446 के नाम हमें मिलते हैं, ये एक बहुत बड़ी खुशाइन बात है। और इसमें एक बात मैं आपको ये बता दूं कि 12,500 वाली जो बात है उसमें वो सहाबा की भी, जो सहाबा के नाम पर लिखे गए हैं उनके भी, सबके नाम मिला करके इसमें से आदद है हाँ 12,500। तो इस एतबार से भी ये किताब जो है बहुत ही अहमियत की हामिल है, ये किताब इस एतबार से भी अहमियत की हामिल है कि हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्ला ने इस किताब में यानी बहुत सारे ऐसी किताबों के हवाले दिए हैं जो किताबें आज मखतूतात की शक्ल में भी हैं या नहीं हैं हमें इसकी खबर नहीं है, जिन्हें जिन्हें मफ़ूत कहा जाता है कि किताब खो गई कहाँ है नहीं मालूम, जैसे इब्न सकन रहमहुल्ला हैं, हाफिज़ उकैली हैं रहमहुल्ला, इन्होंने भी मारिफत उस्साहबा पर किताब लिखी लेकिन इनकी किताब फ़िलहाल जो है मतलब मौजूद नहीं है। इब्न हजर रहमहुल्ला ने ऐसे हमारे अहले इल्म के की का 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 बड़ा ज़खीरा किताब बड़ी तादाद में किताबों के हवाले आपने दिए हैं जिससे ये मालूम होता है कि हमारे अहले इल्म की किताबें थीं, ऐसे नादिर किताबें जो मफ़ूद हैं उसके हवाले इसमें मिलते हैं। इब्न हजर रहमहुल्ला की इस किताब की अहमियत पर ये बात भी बहुत ही अहम अच्छे अंदाज में रोशनी डाल सकती है कि इब्न हजर रहमहुल्ला ने एक एक सहाबी को साबित करने के लिए यानी एक एक आलिमाना जो अंदाज़ होता है मुख्तलिफ तुरुख पर गुफ्तगू करते हुए उसकी सेहत व ज़ौफ़ को सामने के एक सहाबी के नाम को जो है मतलब साबित करते हैं। ये एक यानी बहुत ही अहम जो है इस मामले में ये एक अहमियत की बात है सहाबा के मुतालिक यानी रिवायात लेकर के आ जाते हैं। इस अहमियत पर एक बात आप एक इजाफी तौर पर ये भी नकल कर लें कि हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्ला ने इस किताब में सहाबा के नाम जो दर्ज किए हैं, सहाबा की ज़िंदगी तकरीबन एक कर्न 100 साल पर मुहित है, 100 साल पर, तो ज़माने जाहिलियत से लेकर के 100 साल यानी उमवी दौर का जो आखिरी दौर है उस तक पूरी तारीख भी उसके ज़िम्न में बयान कर देते हैं इब्न हजर रहमहुल्ला। उसको कोई एग्जा कर दे तो उसे 100 साल की तारीख जो है मतलब तकरीबन उसकी सुर्खियां उसको मिल जाएंगी, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्ला ने इस पूरी सहाबा की जो तारीख़ आपने लिखी है ज़िमनन आप देखें कि इसमें यानी जो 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 100 साल का मदीने का और जहाँ जहाँ सहाबा रहे हैं हिजाज़ का, यमन का और जो है यानी इराक़ का, मुल्क शाम का, मिस्र का, सहाबा के कदम जहाँ जहाँ तक पहुँचे वहाँ की वहाँ का तमद्दुन, वहाँ की तहजीब पर भी रोशनी डाली है इब्न हजर ने रहमहुल्ला। आप देख सकते हैं कि सहाबा की इज्तिमाई ज़िंदगी इस पर आप गुफ्तगू करते हैं, सहाबा की इदारी ज़िंदगी उस पर गुफ्तगू करते हैं, सहाबा की अस्करी क़ुव्वत कैसी थी, उसकी तरतीब उनके दरमियान कैसी थी, खुलफाए राशिदीन की, उनके मातहत के गवर्नरों की, उस पर भी गुफ्तगू करते हैं। यानी मतलब यानी जहाँ जहाँ सहाबा रहे हैं उनका खरीद व फरोख्त, उनके बाज़ार, उनका लेन देन, उनके निकाह, उनके ये मसाइल, उनके जो है दीगर ज़मीनी एतबार से उनके मामलात और जो है मतलब सफ़र व हज़र सब सब एक ज़िंदगी गोया कि जो है आपके सामने एक मौसुआ उसका जिक्र कर देते हैं इब्न हजर रहमहुल्ला। ये भी जो है एक बहुत ही अहम बात है इब्न हजर रहमहुल्ला की इस किताब से मुतालिक। ये चंद बातें थीं आपके सामने और सहाबा की से मुतालिक ये जो किताब है अल इसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा, अभी उसका मैं मनहज बतलाता हूँ आपके सामने इंशाअल्लाह। उस मनहज को बताने से पहले एक बात बहुत ही अहम जो मैं अक्सर कहते रहता हूँ आप लोगों को कि एक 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 तालिब इल्म को इस बात की कोशिश करना चाहिए कि हम भले ही एक एक 5 मिनट की गुफ्तगू करते हैं, 10 मिनट की गुफ्तगू करते हैं, 2 सफ़े लिखते हैं या 200 सफ़े लिखते हैं, उसको उस मौजू से मुतालिक हमारे पास मसादिर होने चाहिए, मराजे होने चाहिए। और मसादिर और मराजे की बात करते हैं तो उसमें भी 2 किस्में बनती हैं, मैं अभी बतलाता हूँ आपको। इब्न हजर को देखें आप रहमहुल्लाह के आपने यानी एक मैंने एक वेबसाइट मैंने देखा था कि अलजमैयातुलमिया लिसन्ना व उलूमिहा, उसमें इब्न हजर रहमहुल्ला की यानी काफ़ी किताबें दीगर अहले इल्म की किताबों की भी दिरासत उसमें किए गए हैं, अल इसाबा से मुतालिक भी उसमें हल्का फुल्का दिरासा है, उसमें शाकिर अब्दुल मुनईम कोई साहेब है मैं उनसे ज़्यादा वाकिफ़ नहीं हूँ, वो इब्न हजर की इस किताब का दिरासा किए हैं, उसका पूरा दिरासा उसमें नहीं लिखा हुआ है, वो किताब भी मेरे पास नहीं है, शामिला में भी नहीं है और नेट पर जो है डाउनलोड करने के लिए अवेलेबल भी नहीं थी, लेकिन उसकी कुछ चीज़ें उसमें मुंदरिज थी। तो ये बात बतौर इल्मी अमानत की मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ कि उन्होंने
उन्होंने ये बात लिखी है कि इब्न हजर रहमतुल्लाह ने अल इसाबा को तरतीब देने के लिए दो तरीक़े उन्होंने अपनाए हैं। एक तरीक़ा तो बिल्कुल वाज़े है, जगह जगह आप कहीं पे सफ़ा खोलें तकरीबन आपको बात मिलेगी, वो है कि शफवी तरीक़ा। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने इन मालूमात को लिखने के लिए अपने मशाइख से भरपूर इस्तिफादा किया है। कभी आप जो है हाफिज़ इराक़ी के हवाले से, कभी इब्न मुलक़िन के हवाले से, कभी अल्लामा अब्दुल्क़िनी के हवाले से, इब्न हजर रहमतुल्लाह अपने दीगर असातिज़ा के हवाले से, यानी रिवायात पर हुक्म लगाने की बात हो, सहाबा के नाम के इस्बात और अदम इस्बात की बात हो, या जो है मतलब इनके वालिद का नाम यही था या ये या जो वो कुन्या से मशहूर हैं, किसी भी नुक्ते नज़र से हो अपने असातिज़ा के हवाले से ये बहुत ही लिखते रहते हैं। तो एक ये तरीक़ा, एक तो एक मज़दर है ना आपके इस इल्म का। दूसरा मज़दर जो है, जो किताबें हैं, किताबों से आपने जो लिया है उसकी आदत बतलाई जाती है 940, यानी 940 किताबों को आपने सामने रखा। आप यकीन मानिए, और जो है हमारे अहले इल्म का ये उसलूब अंदाज़ रहा है तहक़ीक़ का। आप फतहुल बारी को देखें, आप यानी शेख मशहूर हसन हाफिज़ाहुल्ला और उनके एक और साथी, उसमें उनका नाम जो है लिखा हुआ है, दोनों ने मिलकर के फतहुल बारी में इब्न हजर रहमतुल्लाह ने किन किन मसादिर को सामने रख कर के फतहुल बारी को तरतीब फतहुल बारी जो है उन्होंने लिखी है, तो 1430 किताबें, सुभान अल्लाह, 1430 किताबें। आप देखिए, यानी जो हम लिखते हैं या हम बोलते हैं, हमारे मौजू से मुताल्लिक जो किताबें होती हैं, एक अलमसादिरुल असलिया होते हैं। यानी मैंने हमेशा से आपसे कहा है, एक मौजू जब आप लेते हैं तो उसके असल मसादिर, जैसे आपको मान लीजिए कि तफसीर से मुताल्लिक बात करना है, हदीस से मुताल्लिक बात करनी है, किसी रावी से मुताल्लिक बात करनी है, या कोई भी मौजू फ़िक़्ही मसला है, उसके जो असल असील होते हैं वो आप मसादिर लेके रखें, उससे मुस्तफ़ीद हों। फिर जो है अलमसार अत्तबईया, उसके जो है मतलब मातहत, वो तो फिर पूरा मकतबा काम आएगा आपको। यानी एक ऐसी किताब जो आपके मौजू से दूर दूर का भी ताल्लुक़ नहीं, लेकिन किसी एक छोटे से मतलब मसले की वजह से आप उस तरफ भी जा रहे हैं, यानी आप उससे भी मुस्तफ़ीद हो जा रहे हैं। यानी आप एक किताब पढ़ रहे हैं, उस किताब से मुतालिक किसी और की भी किताब है, वो किताब आप उठा रहे हैं, और उस मुसन्निफ़ की कुछ और किताबें हैं वो भी पढ़ ले रहे हैं आप, उसमें से भी कुछ चीज़ें मिल जा रही हैं। यानी आपको मतलब एक चीज़ लिखने के लिए आपको बहुत कुछ करें, वो आपको फ़ायदा है, फिर दीगर मौजूआत के लिए आपके लिए आसानी हो जाती है। तो इब्न हजर रहमतुल्लाह ने देखो जरह तादील की तकरीबन किताबें आपको जगह जगह नाम मिलेंगे, आपको उलूमुल कुरान का अंबार मिलेगा, आपको किरात से मुतालिक किताबें मिलेंगी, आपको नासिख मनसूख से मुतालिक किताबें मिलेंगी इसमें हवाले के तौर पर, और अस्मा और रिजाल से मुतालिक तो भरमार, सुभान अल्लाह, तफासिर की किताबें, मुतून जो है ना, मुतून सिर्फ ये कुतुब सित्ता या आम जो किताबें मुतदावाल मुसद अहमद मुअत्ता वगैरह असमाल कुबरा वगैरह नहीं, आप देखेंगे एक बड़ी तादाद इसमें आपको मिल जाएगी, लुगत से मुतालिक, अदब से मुतालिक, फतावों से मुतालिक, और जो है मौजमुल बुलदान इस मौजू से मुतालिक जो माजिम है कि सहाबा कहाँ कहाँ गए, इलाकों के निशानदही, उसके नाम, सब कुछ आपको इतनी किताबों से आप मुस्तफ़ीद हुए हैं इब्न हजर ने रहमतुल्लाह, कि एक तालिबे इल्म को हर जगह पहुँचाते हैं। या अल्लाह, ये एक बड़े आलिम दीन की अलामत होती है, हमको उसी नहज को इख्तियार करने की ज़रूरत है। ये इब्न हजर रहमतुल्लाह से मुतालिक बातें थी। चलिए असल मौजू पे आता हूँ मैं आपको। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने यानी इस किताब में अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा, इस किताब से हम कैसे मुस्तफ़ीद हों, ये हमारे लिए जाना बहुत ज़रूरी है। ये इस किताब को आप देखेंगे कि वाक़ईतन आपको लगेगा कि ये इब्न हजर के लायक काम है। इब्न हजर की जो शख्सियत है, इब्न हजर का जो इल्म है, इब्न हजर की जो वो साथ मालूमात है, इब्न हजर का जो इखलास है, सहाबा की जो मोहब्बत है, तहक़ीक़ का जो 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 जुनून है इब्न हजर का, वो आपको जो है आम किताबों की तरह इस किताब में भी आपको नुमाया नज़र आएगा। इब्न हजर रहमतुल्लाह ने इस किताब में जो बातें मलहूज़ रखी हैं, सबसे पहली चीज़ ये है कि इब्न हजर रहमतुल्लाह ने एक नफीस मुकदमा लिखा है इस पर। इसका जो मुकदमा है बहुत ही नफीस है, बहुत ही उम्दा है, इसके कुछ फसूल हैं। पहला मुकदमा का जो हिस्सा है मैंने आपके सामने आगाज़ में जिक्र कर दिया, जिसमें सबब तालीफ और कौन कौन लिखे हैं वो सब इब्न हजर ने जिक्र किए हैं, सहाबा की आदत कितनी थी उस पर भी बहस की है आपने, सब कुछ आपने लिखा है। उसके बाद उसी मुकदमे में इब्न हजर रहमतुल्लाह ने नुमाया तौर पर तीन फसूल कायम किए हैं। पहली फसल में सहाबी की तारीफ, सहाबी की तारीफ़ की हैं, और सहाबी की तारीफ़ लिखने के बाद उसके जो मुहतराजात हैं उसे भी बयान किया है कि सहाबी की इस तारीफ़ को हम मालूम कर लेने के बाद कौन कौन शख्स आएगा, कौन कौन शख्स मुहतराजात, कौन कौन नहीं आएंगे, उसके हिर्ज, उसकी हिफाजत, यानी कौन है जो उस तारीफ़ के ही मुआफिक हो अंदर आएगा, उसके बाद वाले कोई भी नहीं आएंगे। तो उसमें जो है कि बहुत ही मतलब लताफत के साथ, जैसे अल्लाह के रसूल का इंतकाल हो चुका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जुऐब आए थे, आप अलैहि
السلام کا جس میں اتھر رکھا ہوا ہے، یعنی آپ کا انتقال ہو چکا ہے، اس اثنا میں وہ مدینے کو آئے اور آپ نے دیکھا اللہ کے رسول کو، تو کیا وہ صحابی میں شمار ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اس طرح کی چیزیں بہت لطیف پیرائے میں آپ نے اس تعریف پڑھ کر کے دیکھیے، بہت ماشاء اللہ، ہم اتنی تفصیل سے نہیں بتا سکتے آپ کو. دوسری فصل میں جو ہیں صحابی کیسے ثابت کی، کیسے ثابت ہوتا ہے کہ فلاں شخص صحابی ہیں، اس کو انہوں نے جو ہے مطلب ابن حجر رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ جو ہے یعنی اس کی تفصیلات بتلائے ہیں کہ صحابی قطع نظر اس کی کہ وہ ضعیف روایت سے نام مل رہا ہے، حسن درجے کی روایت ہے، صحیح سند سے ثابت ہو رہی، اس سے قطع نظر جو سند سے وہ ان کا نام ملتا ہے صحابی کا، اسے جو ہے بہرحال وہ رقم تراس کر دیتے ہیں. اور تیسری فصل میں جو ہے ابن حجر رحمہ اللہ نے یعنی صحابہ کی جو عدالت ہے، عدالت الصحابی، اس پر لکھا ہے اور بہت جم کے لکھا ہے، ماشاءاللہ ایمان تازہ ہو جاتا ہے. صحابہ کے باب میں جو غیرت کا مظاہرہ کیا ابن حجر نے رحمہ اللہ، جو آیتیں، جو احادیث، صحابہ کے اقوال اور تابعین کے اقوال، بڑے اہل علم کے اقوال جو آپ نے لکھے ہیں، سبحان اللہ، آپ ضرور پڑھیے گا، وہ بہت ہی حساس موضوع ہے. اس کو لکھ دینے کے بعد، کیونکہ وہ عدالت الصحابی لکھنے کی وجہ بھی یہ تھی کہ جو جیسے مثال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا کوئی تابعی ہیں، سعید بن مسیب معروف تابعی ہیں، ثقہ عالم دین، معروف تابعی، وہ کہتے ہیں کہ اخبرانی یعنی رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں صحابہ کا نام مبہم ہے، تو رجل، تو ایسی صورت میں جہالت الصحابی لا تزور، تو وہ بہرحال وہ بھی ایک صحابی ہیں نا، ان کو ایک شرف حاصل ہے، تو اس وجہ سے عدالت الصحابی کا انہوں نے وہ فصل اضافہ کیا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ. اس کے بعد ابن حجر رحمہ اللہ نے خود یہ بات بتلائی ہیں کہ میں نے صحابہ کے جو نام ہیں اس کو میں نے چار حصوں میں تقسیم کیا ہے، یعنی چار حصوں میں تقسیم کیا ہے، کس اعتبار سے؟ جیسے یہ کتاب تو پوری حروف الحجا، الف با تا فا، اس اعتبار سے سمجھ رہے ہیں، یہی انہیں حروف جو حروف الحجا جو ہیں اس کا خیال کرتے ہوئے آپ نے لکھا ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے کہ ترتیب یہ ملحوظ رکھی ہے کہ جیسے حرف الالف ہو تو اس میں چار قسمیں کرتے ہیں، القسم الاول، القسم الثانی، القسم الثالث، القسم الرابع. پھر حرف الباء آتا ہے تو اس میں القسم الاول، القسم الثانی، القسم الثالث، القسم الرابع. حرف التاء، حرف الصاء، یہاں تک کہ حرف الیاء، تو اس میں القسم الاول. بات واضح ہوگی آپ کو یہاں تک؟ جی. اب دیکھیے اس کے بعد کیا کرتے ہیں ابن حجر رحمہ اللہ، جیسے حرف الالف ہے اس میں القسم الاول میں کن صحابہ کے نام لکھتے ہیں، القسم الثانی میں کن کے نام لکھتے ہیں، القسم الثالث میں کس کا نام، القسم الرابع میں کس کا نام. حرف الیاء تک آپ کو اس کا لحاظ کرنا پڑے گا. آپ ایک سے پانچ مرتبہ مختلف حروف کے کھول کے دیکھ لیں، پھر انشاءاللہ ایک چیز اتقان پیدا ہو جائے گا، پختگی آ جائے گی. پہلی جو قسم ہوتی ہے ہر حرف سے متعلق، اس میں وہ نام لکھتے ہیں جو مستقل یعنی سندن کسی کا نام ثابت ہو. جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص کہیں کہ یعنی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے مثال کے طور پر ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی مطلب ثابت ہوا کہ آپ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں، کیونکہ آپ نے رسولوں سے براہ راست سنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے عبداللہ بن عمر کہتے ہوں رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ ثابت ہوا کہ آپ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں، کیونکہ میں نے آپ نے دیکھا ہے اللہ کے رسول کو. ایسے یہ میں نے دو نام ذکر کیے ہیں، ایسے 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 سینکڑوں نام. کوئی صحابی یہ کہتے ہوں جیسے عثمان بن ابی العاص ہیں، استعملنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام نے مجھے طائف کا گورنر بنا کے بھیجے، مجھے تو مجھے بنا کے بھیجا نا، تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں. تو جو چیز ثابت ہوتی ہے اس اعتبار سے، جیسے صحابی کے حدیث کے راوی کوئی اور ہوں گے، ابن عباس مثلا، اور اس میں وہ کہتے ہوں کہ آپ علیہ السلام نے کہا کہ 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے، ایک شخص کھڑے ہوئے ان کو جو ہے ابو اوکاشا، یعنی اوکاشا ابن حسن رضی اللہ عنہ، اوکاشا کھڑے ہوئے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ، کسی اور صحابی نے بھی کھڑے ہو گئے کہا کہ سبقہ کا بھی ہے اوکاشا، تو اس سے معلوم ہوا کہ وہ صحابی ہیں. تو یہ آسانی کے ذریعے سے، طرق کے ذریعے سے، جو روایات کے ذریعے سے قطع نظر اس کی کہ وہ روایت صحیح ہے ضعیف ہے، اس سے قطع نظر، یعنی اس طرح کی مطلب روایات سے جن کے نام معلوم ہوتے ہیں انہیں القسم الاول میں لکھتے ہیں نام. وہ بات یہاں تک واضح ہوگی آپ کو. اگر آپ پانچ چھ مثالیں ادھر سے ادھر سے دیکھیں گے آپ، تو آپ کو چیز بہت اچھے انداز میں سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ. پھر اس کے بعد آپ کبھی کبھی کوئی متون میں سے، صحیح بخاری مسلم میں سے کوئی حدیث کھول کے پڑھیں گے، تو آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ حدیث کو، اس صحابی کے نام کو ابن حجر القسم الاول ہی میں لائے ہوں گے، آپ کہہ سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ. اور اگر آپ فعلاً کھول کے دیکھیں گے تو وہ نام آپ کو القسم الاول ہی میں ملے گا آپ کو. دوسرا جو القسم الثانی جو ہے، میں تدبیر کے لیے بتا رہا ہوں میں آپ کو، یعنی پہلے نہ دیکھیں آپ، کسی صحابی کا نام ایسے آ جائے تو آپ اٹھا کر کے دیکھ لیں، تو وہ آپ کو اسی میں ملے گا نام.
القسم الثانی میں ابن حجر رحمہ اللہ یعنی اطفال الصحابہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے جو آل اولاد جو بچے ہیں یعنی ان کے نام ذکر کرتے ہیں، اس اعتبار سے کہ یہ بھی صحابی ہیں اور صحابی ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ نے یعنی ان روایات کو سامنے رکھا کہ مدینہ میں کسی بچے کی ولادت ہوئی ہو اور وہ صحابی رسول اللہ کی خدمت میں اس بچے کو نہ لے جائیں، ایسے تو ہونے والی بات نہیں ہے، وہ یقیناً رسول اللہ کے پاس لے کے جاتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے اس بچے کو دیکھا ہے اور بہرحال یعنی ایسے تو بہت ہی کم بچے ہیں جو آپ علیہ السلام کے انتقال کے آخری دنوں میں ولادت ہوئے ہیں، ایسے تو اکا دکا ہی ہیں، ورنہ تقریباً جو ہے مطلب 3 سال کے، 2 سال کے، 1 سال کے بچے تو بہت تھے، تو وہ بھی ان کا دیکھنا وہ بہرحال دوسروں کے مقابلے میں شرف صحبت ہے ان کو، تو ان کو بھی جو ہے ابن حجر رحمہ اللہ القسم الثانی میں لے کر کے آتے ہیں. لیکن یہ بات واضح رہے کہ ابن حجر رحمہ اللہ القسم الثانی میں ان بچوں کا نام تو ضرور ذکر کرتے ہیں لیکن بحیثیت صحابی کے. اگر آپ روایات کی بات کرتے ہیں تو پھر ان کی روایت مرسل روایت جو ہے تسلیم کی جائے گی. بات واضح ہوگی آپ کو. اور مراسل الصحابہ حجہ، یہ تو دوسری قسم رہی. تیسری قسم میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ یعنی ان لوگوں کا نام ذکر کرتے ہیں جو کہ مخضرمین ہیں، جو کہ مخضرمین ہیں یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارکہ میں باحیا تو تھے لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات نہیں کر سکے، آپ بحیثیت صحابی ہونے کا شرف نہیں مل سکا. کچھ حضرات نے انہیں مطلب انہیں صحابہ کے ناموں میں داخل کر دیا ہے. ابن حجر انہیں مستقل ایک قسم میں لا کر کے انہیں الگ سے رکھتے ہیں کہ یہ جو، اسی لیے ابھی دیکھیں جامعہ اسلامیہ کا ایک رسالہ جو ہے، میری پرانی لائبریری میں کتاب ہے وہ، کہ الروات المختلف فی صحبتہم، یہاں پر بھی جو ہے ایک اس کی ایک آدھ جلدیں ہیں، 4 جلدوں میں ہے وہ، اس کی دوسری یا تیسری جلد یہاں پر موجود ہے، ناقص ہے کتاب وہ. اس میں انہیں دراسہ کیا گیا ہے کہ وہ روات جن کی صحبت میں اختلاف ہے کہ وہ صحابی ہیں کہ نہیں ہیں، یعنی تصح صحبتہ ام لا، ان کے صحبت صحیح ہے کہ نہیں ہے، رسول اللہ سے ثابت ہے یا نہیں ہے، تو اس میں ان کے نام لاتے ہیں اور ان کی بھی روایات جو ہوتے ہیں وہ مراسیل ہی ہوتے ہیں اور وہ عموماً کبار تابعین میں سے ہوتے ہیں. مخضرمین کے لیے تیسری قسم ہے تو آپ کو اس کا اندازہ ہونا چاہیے. اور چوتھی قسم جو ہوتی ہے اس میں ان حضرات کے نام ذکر کیے جاتے ہیں جو وہم ہو گیا ہو کسی کو، چوک ہو گئی ہو کسی کو، اور کسی نے یعنی ممکن ہو تحقیق کی کمی کی وجہ سے، وسعت علم کی کمی کی وجہ سے، گہری نظر کی کمی کی وجہ سے، یا غلط یعنی ضعیف روایت کی بنیاد پر، یعنی مطلب جس میں صحیح انداز میں ثابت نہ ہو، تو اس اعتبار سے کسی نے انہیں صحابہ میں شمار کر دیا ہو تو ان کی نشاندہی کے لیے، یہ علمی نقطۂ نظر سے یہ صحابی میں صحابہ میں سے نہیں ہیں، ان کی نشاندہی کے لیے الاصابہ فی تمیز صحابہ، وہ تمیز ہی کے لیے وہ چوتھی قسم ابن حجر نے اضافہ کیا ہے. بلکہ ابن حجر نے یہاں تک لکھا ہے رحمہ اللہ مقدمے میں علی صحابہ کے کہ میں نے سمجھتا کہ مجھ سے پہلے کسی نے اس الگ سے تقسیم بیان کرنے میں کوئی سبقت کیا ہو مجھ سے. ابن حجر نے اتنی بڑی بات کہی ہے رحمہ اللہ. یقیناً جس کی محنت ہوتی ہے، جس کے اندر زائد چیز ہوتی ہے، اسے یہ کہنے کا حق ہوتا ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ میں نے سمجھتا کہ مجھ سے کوئی سبقت کیا ہو اس قسم کو بیان کرنے کے سلسلے میں. تو مثلاً رتن علی ہندی کا نام سنا ہوگا آپ نے، رتن علی ہندی کا ہندوستان میں ایک شخص تھا نا، مطلب آج سے ایک میرے سمجھتا ہوں 500 سال کے آس پاس میں، جس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں بھی صحابی ہوں اور جو ہے میں وہ اللہ کے رسول سے وہ دیکھا، وہ ہاں دیکھ، یہ سنا. تو اس کا بھی بڑا ذکر کیا ابن حجر رحمہ اللہ نے رتن علی ہندی کا، نہیں جانتے ہیں آپ کا نام رتن الہندی. بہرحال تو وہ دیکھیں خضر علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا بھی نام ذکر کیا ہے انہوں نے، کئی حضرات نے ان کو ان کی لمبی عمر کی وجہ سے، اور ان کا جو ہے اگر لمبی عمر ہو آج تک بھی زندہ ہوں تو یقیناً جو ہے وہ رسول اللہ کی خدمت میں آئے ہوں گے، صحابی ہونے کا شرف حاصل ہوا ہوگا ان کو، تو ان پر کافی 70 صفحات پہ لکھا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ ان کے بارے میں، یعنی پوری تفصیلات. بہرحال وہ ایک مختلفی ہیں، صحیح قول تو یہی ہے کہ وہ صحابی نہیں ہیں، وہ ان کا انتقال بھی ہو چکا ہے اور وہ ایسی بات نہیں ہے، اور حدیث کی روشنی میں بھی بہرحال وہ صحابی کسی طور پر بھی نہیں ہیں، اللہ کے نبی تھے وہ. وہ ہمارا آج کا موضوع نہیں ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے جو میں نے 4 قسمیں بیان کی ہیں، ان میں اس بات کا بھی لحاظ کرتے ہیں کہ جب ایک صحابی کا نام لکھتے ہیں تو ان کے والد کا بھی نام بالکل الف با تا سا اس کا خیال کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یعنی اسی اعتبار سے نام آتے ہیں بہت ہی باریکی کے ساتھ. کہیں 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 جو ہے 12,000 نام ہیں، کہیں کہیں اس میں چوک ہو جاتی ہے، آگے پیچھے بھی ہوا ہے معاملہ، لیکن جو تقریباً معاملہ ایسا ہی ہے. حتیٰ کہ ذو الیدین یا ایسے جو القاب آتے ہیں ان میں بھی جب نام لکھتے ہیں تو اس میں بھی جو ہے الف با تا سا کا بہت ہی خیال کرتے ہیں، رعایت کرتے ہیں ابن حجر رحمہ اللہ.
इब्न हजर रहमहुल्लाह यानी अपनी इस किताब के अंदर जो यानी जो क्या बोलते हैं सहाबा के जो नाम ज़िक्र किए हैं, जितने भी नाम ज़िक्र किए हैं, यानी बहुत ही यानी एहतमाम के साथ उसको पढ़ने का जो जो उसका जो जो जो, जो तरीक़ा होता है, यानी किस हर्फ पर कौन सी हरकत आएगी, जम्मा है या कसरा है या फतहा है, इसकी भी निशानदही करते हैं ताकि बआसानी कोई तालिबे इल्म पढ़ सके। और इसका भी लिहाज करते हैं इब्न हजर रहमहुल्लाह जगह जगह पर कि किसी सहाबी का नाम लिखे हों तो वो किन से रिवायत करते हैं और इनसे किन कौन कौन पढ़े। जैसे खालिद बिन वलीद की ज़िंदगी उठा के देखें आप, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु भी किसी सहाबी से कुछ हदीसें सुनी हैं क्या, वो भी नाम जिक्र करते हैं। इनसे भी किसी ने जिक्र किया हो क्या, किसी ने पढ़ा हो क्या, उनके भी कुछ नाम जिक्र करते रहते हैं। इब्न हजर रहमहुल्लाह खुसूसन खुसूसन जब जो है सहाबी असहाबी इब्न सहाबी हों, सहाबी इब्न सहाबी हों तो उनका पूरा नसब नामा भी लिखते हैं, इसका भी बड़ा एहतमाम करते हैं इब्न हजर रहमहुल्लाह। इब्न हजर रहमहुल्लाह ने यानी इसमें अपना एक यानी क्या कहते हैं, ये भी एक तरीक़ा अपनाया है कि रुवात के एतबार से किसी का बहुत तवील अंदाज में लिखते हैं, किसी का बहुत ही मुख्तसर लिखते हैं। मैंने एक नाम देखा यानी खसफा तमीमी, खसफा तमीमी मैं समझता हूँ यानी चौथी जिल्द की पाँचवीं जिल्द में है, मेरा जो नुस्खा है पाँचवीं जिल्द में। आप उठा के देखो उनको एक ही सतर में लिखा है इब्न हजर ने, एक ही सतर में कि आला अल हजरमी रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन्हें गवर्नर बना के भेजा एक जगह पर, तो कहा कि जो है वो सहाबा ही को गवर्नर बना करके भेजा करते थे, इससे मालूम हो कि सहाबी हैं। उसके बाद खजर अलैहिस्सलाम का जो है मतलब तर्जमा हयात लिखा 70 सफहात पर और इनका लिखा एक सतर पर, तो हसब ज़रूरत ऊँच नीच भी बहरहाल इब्न हजर रहमहुल्लाह क्या करते हैं। आखिरी बात मेरे मौजू से मुतालिक वो ये है कि इब्न हजर रहमहुल्लाह ने भले ही 40 साल इस पर सर्फ किया हो लेकिन बहैसत इंसान होने के ख़ुद इब्न हजर रहमहुल्लाह को इसका एहसास था कि कहीं कहीं जो खला रह गया है। जैसे इब्न हजर रहमहुल्लाह किसी का तर्जमा हयात लिखते हैं, नीचे लिखते हैं कि कुल तो बड़े उलमा का जो अंदाज होता है, लेकिन आगे जो है मतलब नुक्ते डाले गए हैं, मतलब कुछ लिखा नहीं आपने, मतलब शायद मुराजा करना चाहा लेकिन मौका नहीं मिल सका आपको। कभी इब्न हजर रहमहुल्लाह कहते हैं कि इंशाल्लाह मैं इस सिलसिले में आगे जिक्र करूंगा और पूरी किताब में कहीं वो जिक्र नहीं करते हैं किसी से मुतालिक, यानी किसी का नाम होता है कहते हैं कि जो है ये कुनियत से भी मशहूर हैं, इनकी मजीद बातें मैं कुनियत में लिखूंगा अलकुना में जब लिखूंगा, और वहाँ नहीं लिखते हैं इब्न हजर रहमहुल्लाह। तो ऐसी चीज़ें मुहक्किकीन ने जो है बताए हैं। और साथ में एक चीज़ ये भी है कि इसमें जो मुबहम जो रुवात हैं मुबहम और जो मुबहमात जो हैं यानी वो ख़वातीन जैसे जात इमरातुन इला नबी, जात इमरातुन अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या जा रजुल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनके भी अलग से फहरिस्त इब्न हजर ने बनाना देना चाहा लेकिन इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जो है लिखा था मुकदमे में लेकिन उस पर काम ही नहीं किया है सरे से इब्न हजर रहमहुल्लाह ने। तो इस एतबार से भी कि जो है आप इस पर ये करना चाह रहे थे, एक नाम जो है हिसार, हिसार इब्नो जो है एक नाम आता है हिसार यानी सिहार, सिहार बिन अब्दुल कैस, सिहार इब्न अब्दुल कैस, आप उठा करके देखिए हरफुस साद में जो है इनका नाम है, अलकिस्मुल अव्वल में इनका नाम लिखा हुआ है, अलकिस्मुल अव्वल में इब्न हजर रहमहुल्लाह ने कहा कि बहुत अच्छा होता कि इनका नाम जो है मतलब यानी अलकिस्मुल राबे में होना चाहिए, इनका नाम अलकिस्मुल राबे में, यानी मतलब ये कि आप हस्व इजाफा ऊँचनी तहजीब तनकी ये सब क्या कर रहे थे आप, और जो है बहरहाल यानी मुतअद्दिद काम आपके रहे हैं इब्न हजर रहमहुल्लाह के, कभी कोई हदीस का काम कर रहे थे उस पर अचानक मालूम हुआ तो यहाँ से वहाँ नकल करना, वहाँ से यहाँ नकल करना, बहरहाल ये कुछ चीज़ें थी इब्न हजर की इस किताब से मुतालिक। अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो और इस किताब को आपके लिए नजात का ज़रिया बनाए, और अल्लाह सुबहान व ताला हमारी इस बैठक को हमारे लिए ज़रिया नजात बना दे। तो अल इसाबा का बहरहाल मैंने रखा है आपके सामने, लेकिन इसको रख कर के जो दीगर जो किताबें हैं उनको भी आप इसे मेनहज मालूम कर लेंगे तो इस्तेफादा आसान होगा, वक्त बचेगा, वरना भी एक तरह की हैबत ऐसी रहेगी और एक खिलजान ऐसा रहेगा कि हम जाएँगे नहीं उस किताब की तरफ। तो किताब हमारे पास है सब कुछ होने के बावजूद भी हम मुस्तफ़ीद नहीं हो पा रहे हैं और इतनी अजीम किताब से, तो ये इन चीज़ों की वजह से जो है हमारे पास एक खला रह जाता है। बहरहाल मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ और सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह सुबहान व ताला हमें वक्त अता फ़रमाया, हमारे वक्त में बरकत दी, हमें मौका दिया, सहूलत दी, फ़हम दिया, और अल्लाह सुबहान व ताला ने किताब दी, किताब पढ़ने का तरीक़ा दिया, आसानी अता फ़रमाई, रब्बुल आलमीन हमें दीन में इस्तेकामत अता फ़रमाया। और मैं इंतज़ामिया का जामिया मोहम्मदिया के शेखुल जामिया का जो है शुक्र अदा करता हूँ कि हमारे लिए तालीम तालुम के लिए वसाइल की फरावानी करते हैं, मौाक़े देते हैं, इज़्न देते हैं, इजाज़त देते हैं, जज़ाकल्लाहु खैरन। और मैं यहाँ पर खुसूसियत के साथ जो है हमारे इलियास भाई और हमारे जो हारिस भाई हैं CIS से मरकज़ दिरासत इस्लामिया, वहाँ से रिकॉर्डिंग के लिए अभी 10 मिनट पहले बता रहे थे, 10 यानी प्रोग्राम से 10 मिनट पहले कि जो है बारिश आ रही है, आना मुश्किल है, इसके बावजूद भी कुर्बानी दे करके आए,
अल्लाह ताला आपके इसके लिए ज़रिया नजात बना दे। हमारे जो ज़ुबैर भाई हैं जिन्होंने इन बड़े एहतमाम के साथ भेजा है, जज़ाकल्लाहु खैरन। और हमारे यहाँ के इख्वान में से शेख सुफियान, शेख अख्तर, शेख शुएब और हमारे हाफिज़ इसहाक़ हों, और शेख अबरार, शेख अब्दुलबर, शेख आतीक़ और भी दीगर इख्वान, शेख हमदान वगैरह, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, जिनके नाम ज़ुबान पे नहीं आ रहे हैं, माजरत ख्वाह हूँ। वैसे मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ, सबके नाम अजबर रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, किसी के नाम ज़ुबान पे ना आया हो। अल्लाह इन सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाएँ। अल्लाह ताला हमारे असातिज़ा को जिन्होंने हमें पढ़ाया, इस लायक़ बनाया, और हमारे वालिदैन जिन्होंने हमें तालीम के लिए रग़बत दिलाई और पढ़ाने में पूरी मदद की, और मेरी अहलिया, मेरे अहले खाना, अल्लाह इन सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और हमारे लिए भी ज़रिए नजात बनाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।